इस इमरजेंसी अलर्ट में भी वार्नर ब्रदर्स ने अपना इमरजेंसी अलर्ट जारी कर दिया है, जिसमें उन्होंने जाहिर बात है हमारे खिड़कियां दरवाजे सब तोड़ने का प्लान बना लिया है। यस, वार्नर ब्रदर्स एक बार फिर अपने मॉन्स्टर बस्ट के साथ दोबारा कमबैक करने के लिए तैयार बैठे हैं। यहाँ उन्होंने 45 सेकंड का एक टीजर जारी किया, जिसमें उन्होंने इमरजेंसी अलर्ट लिखा और आगे लिख दिया कि भाई हम प्रोडक्शन में चल रहे हैं, बहुत जल्द आपको मूवी देखने को मिल जाएगी। इस मूवी का नाम होगा गॉडजिला एक्स कॉन्ग द सुपरनोवा। बारे में मैं डिटेल में अपनी वीडियो में बात करना चाहूंगा, तो थोड़ा इंतजार कीजिए, आपके साथ एक नई और डिटेल वीडियो में मिलते हैं।